99% नए क्रिएटर्स की वीडियोस इसलिए फ्लॉप नहीं होती कि उनका कंटेंट बुरा है, बल्कि इसलिए फ्लॉप होती हैं क्योंकि उनकी एडिटिंग देखने में चीप लगती है। क्या आपको भी लगता है कि डिको डिंगेट, एल्ग्रो, टेक्निकल योगी या मनोज दे सिर्फ अपनी बातों से वायरल होते हैं? बिल्कुल नहीं। उनकी सक्सेस का असली राज वो प्रीमियम साउंड इफेक्ट्स, सिनेमैटिक ओवरलेज और हाई क्वालिटी ट्रांजिशंस हैं जो आपको पूरे इंटरनेट पर कहीं नहीं मिलते। एक नया क्रिएटर घंटों तक गूगल पर एडिटिंग मटेरियल सर्च करके थक जाता है, पर एंड में वही पुराने गिरी फाइट इफेक्ट्स मिलते हैं। पर अब आपको भटकने की जरूरत नहीं है। मैंने इन सभी बड़े क्रिएटर्स के सीक्रेट एडिटिंग एसेट्स को एक हाई जगह कंबाइन कर दिया है, वही ट्रेंडिंग एसएफएक्स और पेपर टेक्सचर जो आपकी बोरिंग वीडियो को भी एक प्रोफेशनल मास्टरपीस बना देंगे। ये सारा प्रीमियम मटेरियल मैंने अपने टेलीग्राम चैनल डीएम एडिट पर बिल्कुल फ्री में अपलोड कर दिया है। अगर आप भी अपनी एडिटिंग को इन बड़े यूट्यूबर्स जैसा बनाना चाहते हो तो चैनल की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में है। अभी जाओ और डाउनलोड करो क्योंकि ये मटेरियल आपकी अगली वीडियो की किस्मत बदल सकता है।